सर जो मैंने इंग्रेडिएंट्स बताया मोज़रेला चीज़, चेडर चीज़, चिकन, सॉसेज एक होगा और स्टिक में सब चीज़ होगी। काले काले कपड़े या गोल गोल ताज जो करके आ जाते हैं और जाते हैं। इसका ये कमाल है कि दांत को, चुंबक को, एक्जिमा को, हार्ट को, एलर्जी को ऐसा महसूस करेगा घंटों में। और 550 सॉस वगैरह सारे में। पैक करना, पैक करना।